तो गाइस सो के उठ चुका हूँ, अब जा रहा हूँ घूमने फिरने। रेडी हो गया। कहाँ जा रहे हो? कहीं नहीं, गेड़ी मार। मेरा स्नैप मत करना ना। आराम से भैया, 1 सेकंड बस, एक। गाइस अब मेरे ब्लॉग में भी आएगा, मुंह दिखाओ करके ब्लॉग। डेली आऊंगा। कर लाइक और सब्सक्राइब कर देना इज्जत से, ठीक है? कर देगा ना? मेरा भी चैनल है वैसे। नहीं तुम लोग का लोकल चैलेंज है। हाँ ठीक है कर दूंगा गाइस। नहीं करेगा तो कर दूंगा गाइस। कल घर के नीचे मिलेगा नहीं, ठीक है? इसी में बैठ दूंगा। देख तेरा दोस्त। क्या घंटे जाम में फंसे रहे? जाम में कब इलाहाबाद जा रहे तो 3 घंटे। गाइस पूरे फेयरवेल खत्म हो गया है, अब पूरे स्कूल खत्म हो गया ना भाई? पूरे स्कूल का खत्म है गाइस, सभी स्कूल के फेयरवेल को हमने अटेम्प्ट कर लिया है। बस सबका भोपाल निकल जाओगा। मेरा काम खत्म हुआ, ठीक भाई। आज सबसे ऑर्डर करके खाना भी खाएगा ना भाई? सत्या होटल का भोपाली से 27% पैक करवा दिया, मैं ऑर्डर दे दिया, फ्री में हो गया है भाई। सारा ऑन टॉप। घर आ गए, जा रहे हैं। ठीक है गाइस, आज का दिन बीता यही घूम फिर के सब जगह, यही जो वीडियो में देख लीजिएगा। चलिए जा रहे हैं सोने। गुड नाइट।